बाजार आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल पर तो देख पा रहे हैं होंडा शाइन है दोस्तों और दोनों का काम हुआ है इंजन का। यहाँ पर बता दें ये BS3 मॉडल है और ये हमारा BS4 मॉडल है। दोनों इंजन का काम हुआ है कंप्लीट और उसका काम होने के बाद दोस्तों मैकेनिक भी कभी कभी परेशानी में आ जाता है, कभी इसका ट्यूनिंग नहीं रुकता है, कभी साउंड का जो है इंजन का प्रॉब्लम नहीं जाता है, तो इस तरह का दिक्कत आता है। और ये दोनों गाड़ी बता दें आपको, यहाँ पर दोनों का काम हुआ है इंजन का नया। और सबसे पहला हम इसको स्टार्ट करके आपको बताएंगे कि गाड़ी का साउंड कैसा है और किस तरह का इसका आवाज़ है और इसका ट्यूनिंग किस तरह से। गाड़ी चाबी ऑन कर चुके हैं, यहाँ से सेल्फ यूज करेंगे। गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में है, यहाँ पर इंजन का आवाज़ सुना दे आपको परफेक्ट तरह से, कोई तरह का इशू नहीं है। यहाँ पर देख पा रहे हो ऊपर तरह से इसका ट्यूनिंग भी रुक रहा है और साउंड आप ध्यान से सुन सकते हैं। ये परफेक्ट तरह से काम हमारा हो चुका है। इसका आधा घंटा हम फ्री भी कर चुके हैं और ये गाड़ी है दोस्तों साथ में दोनों का काम हुआ है, इसका भी पूरा इंजन का काम हुआ है। तो इसका भी साउंड हम सुनाएंगे। यहाँ पर ऑन करेंगे इस तरह से, चाबी ऑन है और इस तरह से सेल्फ स्टार्ट मारेंगे। यहाँ पर देख पा रहे हो और ट्यूनिंग एकदम ऊपर तरह से रुक रहा है। यहाँ पर सामने आप सुन सकते हैं इसका आवाज़। दोस्तों दोनों गाड़ी जो है हमारा मुकम्मल तरह से हो चुका है। वीडियो बनाने का ये मतलब है कि कभी कभी इस तरह से इशू हो जाता है गाड़ी के अंदर। हमारा मैकेनिक भाई लोग काम करते हैं पर परफेक्ट तरह से नहीं हो पाता है। कभी कभी साइन में जो है साउंड का ज़्यादा इशू रहता है दोस्तों, तो परफेक्ट तरह से काम करने से इस तरह से प्रॉब्लम नहीं आता है। तो इसका दोनों इंजन एक साथ में बना है, इसलिए हम चाहे कि आपको बता दें ये हमारा BS4 मॉडल है और ये BS3 वाला है। पर साउंड में कोई तरह का चेंजेस नहीं दोस्तों, क्योंकि परफेक्ट तरह से काम करने के लिए इंजन का जो है सारा पार्ट जो है चेंज करना पड़ता है और सही तरीक़ा से काम करना पड़ता है। करने के बाद इस तरह से प्रॉब्लम सोल्व हो जाता है। तो ये दोनों गाड़ी हमारा फाइनल हो चुका है। तो काम ज़्यादा रहने के कारण दोस्तों वीडियो ज़्यादा बनाना पॉसिबल नहीं रहता है। यहाँ पर देख पा रहे हो सारा इंजन खुला हुआ है। ये स्कूटी यहाँ पर है और यहाँ जितना भी गाड़ी है सारा का इंजन देना है। यहाँ पर दिखा दी अपाची है RTR, इसका भी इंजन उतारा हुआ है, इसको भी देना है और बहुत सारा नंबर है दोस्तों। तो वीडियो बनाने के लिए टाइम लगता है। और यहाँ पर दिखा दे जितना गाड़ियाँ हैं सब नंबर में लगा हुआ है। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, हमारे यहाँ जो है गाड़ी का जो हमारा निजी कस्टमर है वो 1-2 दिन पहले फ़ोन करके नंबर लगा लेते हैं, क्योंकि इसको समय नहीं रहता है, सब काम में बिजी रहते हैं, सब ड्यूटी वाले रहते हैं, तो काम में व्यस्त रहते हैं, तो समय नहीं रहता है। 2 दिन 4 दिन पहले सब फ़ोन करके अगला बता देता है, तो उसके हिसाब से जगह रखना पड़ता है। इस तरह से दोस्तों काम ज़्यादा रहने के कारण वीडियो बनाने के लिए समय चाहिए और समय इस तरह से मिल नहीं पाता है। तो दोस्तों जहाँ तक होता है टाइम निकाल के हम वीडियो बना लेते हैं। और इस तरह से प्रॉब्लम आता है तो दोस्तों इस तरह से काम करना एकदम परफेक्ट तरह से, जो भी सामान है उसको चेंज कर दे। दोनों गाड़ी आज हम कस्टमर को देंगे और देने के बाद जो है कस्टमर से हम 1 हफ्ता सिंगल लाउड चढ़ने के लिए बोलते हैं। 1 हफ्ता के अंदर दोस्तों इसमें गाड़ी में लाउड नहीं देना है। इंजन नया बनने के बाद गाड़ी के अंदर लाउड नहीं देना है। तो 1 हफ्ता हम कस्टमर को बोलते हैं कि 1 हफ्ता आपको सिंगल चढ़ना है, उसके बाद लाउड देने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो दोस्तों कभी कभी कस्टमर लोग भी गलती कर देते हैं, 2-3 लाउड चढ़ के गाड़ी का इंजन जो है लॉस कर देते हैं। गाड़ी में रिंग पिस्टन सारा कनेक्टिंग वगैरह नया डलाता है, डलाने के बाद जो है पूरा तरह से फ्री नहीं हो पाता है और उसमें लाउड देने से गाड़ी दिक्कत में आ जाता है। तो दोस्तों दोनों काम हो चुका है, दोनों गाड़ी को हम कस्टमर को देंगे है। तो दोस्तों इस तरह से टेक्निकल वीडियो हम डालते रहते हैं अपने चैनल में। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, हमारा बेल आइकन ऑन करो ताकि हमारा वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो आज तक के वीडियो यहीं करते हैं एंड।